एक छोटा सफेद खरगोश स्नोवी अपने घर के पास के मैदान में घूमना बहुत पसंद करता था। एक दिन उसने देखा कि एक छोटा पक्षी झाड़ी में फंस गया है। स्नोवी ने ध्यान से उसे आजाद किया और पक्षी खुशी खुशी उड़ गया। बाद में जब स्नोवी किसान के जाल में फंस गया, वही पक्षी अपने दोस्तों के साथ मदद करने वापस आया। उस दिन से स्नोवी ने सीखा कि दया हमेशा लौटकर आती है और वह और पक्षी अच्छे मित्र बन गए।